السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بأس الذي عملوا لعلهم يرجعون وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون محترم علماء کرام حاضرین مجلس میری ماں اور بہنوں بلا تمہید کے میں اپنی بات رکھنے سے پہلے دو باتیں کی گئی دونوں تقریروں کی تائید کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں۔ پہلی تقریر جو آپ نے سنی تمباکو بیڑی اور سگریٹ حلال ہے یا حرام، ایک بات میں آپ سے پوچھ رہا ہوں یا پوچھنے سے پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ طیب اور خبیث، طیب اور خبیث جتنی استعمال کی چیزیں ہیں یا جنہیں ہم استعمال کے لائق اور قابل سمجھتے ہیں یا تو وہ طیب ہیں یا وہ خبیث ہیں، کوئی تیسرا درجہ کسی بھی چیز کا نہیں ہے، یا تو طیب یعنی پاکیزہ یا خبیث، اور خبیث آپ جانتے ہیں اس کا معنی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ سے میں سوال کرتا ہوں کہ بیڑی، تمباکو اور سگریٹ طیب ہے یا خبیث، کیا ہے آپ بتائیے، استعمال کرنے والے ہمارے بھائی اور بزرگ حضرات بتائیں کہ طیب ہے یا خبیث ہے۔ خبیث ہے، اگر خبیث ہے تو اللہ نے قرآن میں کئی جگہ کہا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثُ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے طیب اور پاکیزہ چیزوں کو حلال قرار دیتے ہیں اور خبیث اور گندی چیزوں کو حرام ٹھہراتے ہیں۔ اب اگر خبیث آپ کہتے ہیں تو آپ کو یہ کہنا پڑے گا اپنی زبان سے کہ یہ چیزیں حرام ہیں، یہ چیزیں حرام ہیں۔ مکروہ لفظ کہاں سے آیا درمیان میں؟ مکروہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ میں ایک مرتبہ اپنے گاؤں کے ہوٹل پہ بیٹھا ہوا تھا، 15-18 سال پہلے کی بات ہے، دو تین ہمارے گاؤں کے بغل ترکولیا ہے، نوجوان تھے، وہ تمباکو کھا رہے تھے۔ میں نے کہا یار یہ تمباکو مت کھاؤ حرام ہے۔ کہا رہے آپ حرام کہتے ہو، آج تک کسی نے حرام نہیں کہا۔
मैंने पूछा क्या कहा है वो बताओ। लोग कहने लगे कि लोग मकरूह कहते हैं। मैंने कहा मकरूह मान रहे हो तुम भी ना कि ये चीज मकरूह है? कहा मैंने कहा मकरूह का माना तुम बता दो। आप लोगों में से कोई बताएगा मकरूह का माना? मकरूह तो कह लेते हैं धड़ल्ले के साथ जुबान से, ये चीज मकरूह है, हराम नहीं है मकरूह है। लेकिन मकरूह किसे कहते हैं? मकरूह का माना यह है वो चीज जिसे घिन आए, वो चीज जिसे तबीयत को घिन महसूस हो। और जाहिर बात है जिससे तबीयत को घिन आए क्या वो चीज तैयब हो सकती है? तैयब नहीं हो सकती है। कहा मौलाना अगर यही माना है मकरूह का तो हराम होना चाहिए। मैंने उनसे कहा देखो मकरूह तुम्हें झांसा देने के लिए कहा जाता है, हमारे बाज उलमा भी खाते हैं, बाज उलमा भी इस्तेमाल करते हैं जिसकी बुनियाद पर अपने बचाव की खातिर हराम का कलिमा इस्तेमाल नहीं करते बल्कि मकरूह कहते हैं ताकि अवाम अंधेरे के अंदर रहे, अंधेरों में कानो टोइया हमारे उजाले में ना आने पाए। इसलिए मेरे भाइयों मकरूह कोई चीज नहीं, या तो हलाल है या हराम है। अब आप फैसला करें ये हलाल है या हराम। अगर तैयब कहते हैं तो हलाल है और अगर खबीस कहते हैं तो हराम है। एक बात ये हुई। एक दूसरी बात मैं इसी जिम्न में कहना चाहता हूं मिसाल देकर। कुछ लोग कहते हैं कि मौलाना लोग कहते हैं तंबाकू बीड़ी और सिगरेट में नशा है, लेकिन हम तो इस्तेमाल करते हैं नशा नहीं है। इस्तेमाल करने वाले को मेरे सामने लाओ जो इस्तेमाल करता है, इतना तंबाकू खाता है मैं उसे इतना खिला देता हूं एक मर्तबा में, है बर्दाश्त करने की सलाहियत तो उसके अंदर, गिर जाएगा। भले रातों दिन खाता है लेकिन ज्यादा खाने के नतीजे में गिर जाएगा, अपने आप को संभाल नहीं पाएगा। क्या हलाल चीज आपको इस तरह से परेशानी में डालने वाली हो सकती है? नहीं हो सकती है। जो भी चीज परेशानी में इंसान को डालने वाली हो अल्लाह ने उसे हलाल नहीं करार दिया है, अल्लाह ने उसे हलाल नहीं ठहराया है। और हदीस आपने सुना, अजीजम खलील रहमान ने वो हदीस भी सुनाई, कुल्लु मा अस्करा कसीरुहु फकलीलुहु हरामुन, हर वो चीज जिसे ज्यादा मकदार में खाया जाए अगर नशा पैदा करता है तो उसकी कम मकदार भी इस्तेमाल करना हराम है। अगर इतना तंबाकू करने से नशा पैदा होता है तो इतना भी तंबाकू इस्तेमाल करना ये हदीस की रोशनी में हराम। बात समझ में आ रही है ना? ये पहली तकरीर के ताल्लुक से। दूसरी तकरीर के ताल्लुक से बात में ताईद के तौर पर, दलील के तौर पर कहना चाहूंगा, शेख मोहतरम ने कहा, वो भी हमारे अजीज हैं, कि कुरान और हदीस को अलग अलग नहीं किया जा सकता कि पहले कुरान है और उसके बाद हदीस, दोनों साथ साथ है। एक जुमला और मैं कहता हूं, दोनों साथ साथ ही नहीं है बल्कि दोनों किताबुल्लाह हैं, दोनों किताबुल्लाह हैं। कुरान भी किताबुल्लाह है, अहदीसे नबुविया भी किताबुल्लाह है। आप कहोगे किसी ने आज तक कहा नहीं अहदीस को किताबुल्लाह, ये कैसे किताबुल्लाह कह रहे हैं? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने सही बुखारी के अंदर कई जगह एक वाकया नकल किया है, वाकया को बस खाली किताबुल्लाह का कलमा जहां आया है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। वाकया लंबा है। एक आदमी आया कहा अल्लाह के नबी मेरे और फला के दरमियान ऐसी ऐसी बात हुई है, आप किताबुल्लाह से फैसला कीजिए। दूसरा भी आया कहा अल्लाह के नबी ये मेरे और इसके दरमियान ऐसी ऐसी बात हुई है, मैं भी कहता हूं आप फैसला कीजिए हम दोनों के दरमियान और किताबुल्लाह से फैसला कीजिए। अल्लाह के नबी ने इन दोनों की बात सुनकर कहा वल्लाहि लाअख्ज़ुन्ना बैनकुमा बिकिताबिल्लाह, अल्लाह की कसम मैं तुम दोनों के दरमियान किताबुल्लाह ही से फैसला करूंगा, किताबुल्लाह ही से। फैसला आपने क्या किया? फैसला जो आपने सुनाया उसमें दो बातें थी, एक बात तो किताबुल्लाह यानी कुरान के अंदर पाई जाती है और दूसरी बात कुरान के अंदर पाई नहीं जाती है। आपने क्या फैसला दिया? कहा तुम्हारे बेटे को 100 कोड़ा मारा जाएगा
और एक साल के लिए बंबई से निकाल दिया जाएगा। अरे बंबई नहीं, एक मिसाल दे रहा हूं, बंबई से निकाल दिया जाएगा, शहर बदर कर दिया जाएगा। अब कुरान में तो 100 कोड़ा मारने का जिक्र मिलता है, लेकिन एक साल शहर से अलग करने का, दूर करने का, शहर बदर करने का तज़किरा कुरान में है? नहीं है। ये नबी की हदीस है, नबी की हदीस है। अब आइए, या तो आप ये माने कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्त के खिलाफ फैसला किया, नौज़ बिल्लाह, और अगर ये बात जुबान पे नहीं, अगर दिल के अंदर इस तरह का तसव्वुर और ख्याल भी आया तो हमें अपने ईमान की खैर बनानी चाहिए, और या तो दूसरी बात हम तस्लीम करें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस भी किताबुल्लाह है। ये हदीस बताती है, जहां कुरान किताबुल्लाह है वही अहादीस नबवीया भी किताबुल्लाह है। अब असल बात पे मैं आता हूं, जो मेरा मौजू है, मुआशरा बर्बाद क्यों। तीन बातें मैं आपके सामने रखूंगा, तीन बातें। परेशानी आती है, परेशानी क्यों आती है, उस क्यों का जिम्मेदार कौन है, ये तीनों बातें आप याद रखिए। परेशानी आई, ये एक बात, परेशानी के आने का सबब क्या है, दूसरी बात, और इस सबब को वाके और जमीन पर जाहिर करने का जिम्मेदार कौन है, ये तीन बातें आप जहन में रखिए, और तीनों बातें मैं आपको मिसाल दे करके समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहली बात, परेशानी आती है, हमें नजर आती है। अभी कोरोना ने 2 साल ऐसा तबाह किया जिसने 50 साल से अपना वतन नहीं देखा था, घर नहीं देखा था, वो भी बंबई से भाग के वहां गया, पैदल चल के गए, बाइक से गए, ट्रक के अंदर सवार होकर के गए, कितनी परेशानियां हुई हम सब जानते हैं। हत्ता कि मैं मदरसे पर था उस वक्त, जामिया सिराजुल उलूम कुडो गोंडियार में था, 4 बजे ये ऐलान हुआ कि अजला की सरहदें भी बंद कर दी जाएंगी, यानी एक जिला से दूसरे जिला में जाने का रास्ता भी बंद कर दिया जाएगा। जल्दी से मैनेजर को बुलाया गया, हिसाब किताब करने वाले को, कि आओ जल्दी से तनख्वाह दो और छुट्टी दे दी जाए, चलते हुए दूसरों को जाने दो, खुद मेरी हालत ये थी, ऐसा लग रहा था कौन सी कयामत आ गई है, किस मुसीबत में गिरफ्तार हो गए हैं। बस यही था कि जितनी जल्दी हो सके हम घर पहुंचे, रास्ते में कोई बात ना हो जाए। तजर्बा हर एक को है, ये परेशानी एक है। एक दूसरी परेशानी जो हमारे और आपके सामने रोनमा हुई, एक दौर था, ये नौजवान तो नहीं जानते लेकिन जितने बूढ़े हैं वो जानते हैं, मैं उस वक्त बंबई में था जब सूरत शहर के अंदर ताऊन की बीमारी फैली। सूरत शहर ही नहीं, पूरा हिंदुस्तान दूसरे मुल्कों से कट गया था, ऐसा था कि नहीं था, दूसरे मुल्कों की जहाजें यहां नहीं आ रही थी, या यहां की जहाज दूसरे मुल्क वाले अपने यहां उतरने नहीं दे रहे थे, यहां तक कि चलते हुए मैंने भी महसूस किया और मेरे साथ भी ये मामला पेश आया कि बांद्रा वाली ट्रेन से घर जाना था, सूरत शहर पहुंचने से पहले ही ऐलान हुआ कि सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दी जाएं, और बड़ी तेज रफ्तारी के साथ ट्रेनें गुजार दी जाती थी, सूरत स्टेशन पे ट्रेनें रोकी नहीं जाती थी, इसलिए कि वबा ऐसी थी, ये बीमारी ऐसी थी, सारे लोग परेशान थे, हजारों लोग उस बीमारी में मरे। हजरत मूसा अलैहि सलाम तो तस्लीम के दौर में, अभी तफसीर इब्ने कसीर में पढ़ा रहा था, 15-20 दिन हुए, मूसा अलैहि सलाम के दौर में एक वाकया ऐसा पेश आया कि लोगों ने बनी इसराइल के अंदर जो अहले ईमान थे उन्हें तबाह बर्बाद करना चाहा, उन्हें नेस्त व नाबूद करना चाहा। तरीका क्या अपनाया गया, बहुत सारे आरा और बहुत सारे मशवरे आए, एक मशवरा ये आया कि अगर इन्हें तबाह बर्बाद करना है, अपनी नौजवान लड़कियों को बना सवार करके
और बनी इसराइल के अंदर भेजो और सामान दे करके भेजो। बनी इसराइल के नौजवानों के दरमियान ये औरतें सामान ले करके बेचें और ये इजाजत दे दो इन लड़कियों को कि कोई भी नौजवान इन लड़कियों के साथ जो करना चाहे अपने आप को न रोके, उसके हवाले कर दें, हवाले कर दें अपने आप को। एक लड़की का गुजर एक नौजवान के पास से हुआ, नौजवान ने हाथ पकड़ लिया, पकड़ने के बाद लेके चलता बना, मूसा अलैहि सलाम के पास आया। कहा, मूसा अलैहि सलाम, मैं जानता हूं कि आप कहेंगे ये लड़की मेरे लिए हराम है, मुझे भी मालूम है कि ये मेरे लिए हराम है, लेकिन मैं आपकी बात तस्लीम नहीं करूंगा, कबूल नहीं करूंगा। लेके अपने खेमे में जो होना था हुआ और हो रहा था, उधर वो काम हो रहा था, इधर ताऊन की वबा और बीमारी फैली और थोड़े ही दिनों में 70,000 आदमी मौत के घाट उतर गए। उसी दरमियान एक आदमी वहां नहीं था बनी इसराइल का, वो आया, मूसा अलैहि सलाम ने बताया उसे कि ऐसा ऐसा मामला है, बड़ा ताकतवर, बड़ा पहलवान, बड़ा मजबूत नौजवान था। मूसा अलैहि सलाम ने बताया कि इस खेमे में ये काम हो रहा है। वो गया अपना नेजा लेकर, दोनों नीचे ऊपर थे, नेजे को बड़ी तेजी के साथ मारा, ये ऐसा जबरदस्त मारा कि नेजा दोनों के अंदर घुस गया और इतना ताकतवर था कि नेजे के साथ दोनों को उठाया और बाहर मैदान के अंदर लाया। इधर दोनों का खात्मा हुआ, उधर ताऊन की बीमारी बंद हो गई, लोगों का मरने वाला सिलसिला थम गया और रुक गया। इस तरह के हादसा वाकया कितने आते हैं। मुझे याद है बंबई में 2007 में कब से सैलाब आया था, सुनामी, उस वक्त मैं जामिया रहमानिया में था और जामिया रहमानिया अक्सर लोग देखे हैं, जहां नमाज पढ़ते हैं वो पश्चिम जानिब है, जहां लड़के रहते हैं वो पूरब जानिब है, और दोनों के दरमियान रोड है। आमतौर पर हम असातेजा उसी रोड पर किनारे वो बिंच रख के बैठा करते थे। सुनामी एक हफ्ता पहले यूरोप ममालिक में आया था, उसकी तस्वीर लोगों ने देखा था, उसकी हलाकत और तबाही और बर्बादी लोगों के जहनों दिमाग में थी। अचानक क्या हुआ, सैलाब आया चला गया, सैलाब आया खत्म हो गया। और उस वक्त हुआ क्या था आपको मालूम होगा, यूपी बिहार बंगाल की जानिब से आने वाली ट्रेनें नासिक में रोक दी जाती थी, नासिक से आगे नहीं आती थी, वहां ऐलान होता था जो वापस जाना चाहे अपने घर उसी टिकट पे की बुनियाद पर और वही टिकट दिखा करके वापस जा सकता है जिस टिकट की बुनियाद पर वो यहां तक आया है। कितने लोग वहीं से वापस हुए, सैलाब खत्म हुआ। सोमवार का दिन गालिबन था, सैलाब खत्म हुआ। मंगल या बुध का दिन था, हम लोग असर के बाद किनारे बैठे हुए थे, अचानक लोगों की भगदड़ हुई, लोग भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, क्या बोल रहे, आ गया आ गया आ गया, ये चिल्ला रहे हैं, सब हैरान परेशान। मैं खड़ा हुआ, तेजी के साथ एक आदमी को पकड़ा, रोका, मैंने कहा क्या हो, आ गया, कहा सुनामी तूफान आ गया। सैलाब भी लोगों ने देखा था आंखों से, यहां भी पानी काफी भरा रहा होगा उस सैलाब की हालत में, कुरला वगैरह में एक मंजिल डूबी हुई थी, ये सूरत हाल थी। उसको निगाहों से देखा था और सुनामी तूफान सुना भी था, टेलीविजन के जरिए देखा भी था कि दो दो तीन तीन मंजिला ऐसे ऊंचा एक साथ पानी चल रहा है, ये नहीं कि आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, एक साथ ऐसे पानी चल रहा था सुनामी तूफान वाला। सुनामी तूफान आ गया ये सुनना था हर कोई, सूरत हाल ये थी। कांदेवली में मैं था, जितने झोपड़ी के लोग थे हैरानी के आलम में भागते हुए जामिया रहमानिया की छत पे पनाह लेने के लिए दौड़े आ रहे, कितने औरतों ने अपने बच्चों को घर के अंदर छोड़ दिया था, दूध पीता बच्चा घर में छोड़ी, वह एहसास नहीं रहा कि मैं किसे छोड़ के भाग रही हूं। कितने लोगों ने अपने घर के दरवाजे खोल दिए और एहसास नहीं रहा कि मैं बंद करके भागू। दूसरे दिन अखबार में जो बात आई, इतने लोग दब के मर गए उस भगदड़ में, इतने इतने घरों में, बंबई के तकरीबन अक्सर इलाकों में चोरियां हुई थी, ये चोरों की कारिस्तानी थी,
ये चोरों का दिमाग था, एक साथ पूरे शहर के अंदर, पूरे बंबई के अंदर सुनामी के आने की खबर फैलाई कि लोग अपना घर छोड़ के भागेंगे और चोरी करने का बेहतरीन मौका मिलेगा। ये परेशानी थी कि नहीं थी? परेशानी थी कि नहीं थी? गुज़श्ता साल सैलाब 22 दिन तक था। जहां जहां सैलाब आया था, सैलाब सदा इलाकों में, सैलाब के खत्म होने के बाद जमीनें और खेत ऐसे लग रहे थे कि जैसे यहां धान बोया और बैठाया ही नहीं गया है। इसीलिए बहुत सारे इलाके वालों ने इस साल धान बैठाया ही नहीं था। कोहला के बारे में मुझे खुद खबर मिली, कहा एक आदमी ने भी धान नहीं बैठाया था, पता नहीं सही या गलत, लेकिन वही के एक आदमी ने कहा इसी डर से कि सैलाब आएगा सब खत्म हो जाएगा, जैसे गुज़श्ता साल खत्म हुआ, उससे पहले वाले साल खत्म हुआ और 2017 में मुकम्मल खत्म हो गया था, ऐसे खत्म हो जाएगा, फायदा क्या होगा, अब बुवाई जुताई बैठवाई खाद ये वो दुनिया भर का खर्च होगा, इसलिए न किया जाए। इत्तेफाक ऐसा इस साल सैलाब नहीं आया। अब बताइए ये परेशानियां, ये मुसीबतें आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सारी जगहों पर कुल सीरू फिल अर्ज, अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मत के लोगों से कहिए कि दुनिया के अंदर सैर करें, दुनिया के अंदर चलें, देखें कि अंजाम बुरे लोगों का कैसा होता है, हिलाकत और तबाही कैसी बुरे लोगों पर आती है। आप बताइए दुनिया के अंदर चल करके देखें और अंदाजा लगाएं परेशानियां कैसे आती हैं, लोग किस तरह से मुसीबत में गिरफ्तार हो रहे हैं। लेकिन हालत यह है परेशानी आती है चली जाती है, हम उससे इबरत नहीं हासिल करते, उससे सबक हासिल नहीं करते। जबकि ये परेशानियां इसलिए आती हैं ताकि बंदा लअल्लहुम यरजऊन, इन परेशानियों को देखकर अल्लाह के बंदे अल्लाह की जानिब पलट के आए, अल्लाह की जानिब से दूर होने वाले बंदे अल्लाह की जानिब पलट करके आए। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ये परेशानियां डालता है, मुसीबतों में गिरफ्तार करता है। और दूसरी बात पे आते हैं, ये परेशानियां आती क्यों हैं? परेशानी हमने आपको बताया कि इस तरह की परेशानियां आती हैं, बहुत सारी परेशानियां आती हैं, लेकिन ये मौका नहीं है सारी परेशानियों के जिक्र करने का। दूसरी बात पे आते हैं, परेशानियां आती क्यों हैं? परेशानियां आती क्यों हैं? मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में ताऊन की जो बीमारी आई उसका सबब साथ में बता दिया गया, साथ में बता दिया गया कि जिनाकारी बदकारी के नतीजे में ताऊन की बीमारी फैला करती है। सूरत शहर के अंदर आपने देखा होगा उस वक्त जब फसाद फैला था, मैं तो यहां था नहीं, साल भर के बाद में आया था, सितंबर 1993 में मैं बंबई आया था और उससे पहले साल भर पहले की बात है कि किस तरह से औरतों के साथ बदकारी सूरत शहर के अंदर की गई थी, औरतों के साथ किस तरह से नाजेबा हरकतें की गई थी। हत्ता कि आपने देखा सुना टेलीविजन के जरिए आपको ये बात मालूम हुई कि हमल वाली औरतों के पेट चाक करके जनीन को उस बच्चे को निकाल के नेजों की अनियों पे ऐसे उछाला गया था। साल या दो साल नहीं गुजरा था कि अल्लाह ताला ने वहां वालों को दिखा दिया, ताऊन की बीमारी ऐसी आई कि पूरा शहर अछूत बन गया, पूरा शहर लोगों की निगाहों के अंदर मातूब हो गया, पूरे शहर के लोग कोई सूरत से बंबई आए उसे आने नहीं दिया जाता था, बंबई वाला सूरत जाना नहीं चाहता था कि ऐसा ना हो ये बीमारी हमें लग जाए, ये सूरत हाल थी। और जैसा कि मैंने बताया पूरा हिंदुस्तान दुनिया वालों से कट गया था। बुराइयां आम जब हो जाएं, शरीयत की खिलाफ वर्जी जब होने लगे, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत की जाने लगे, शेख मोहतरम ने आयत करीम आखिर में पढ़ी फलियहज़रिल लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितना अव युसीबहुम अज़ाबुन अलीम,
ایسے لوگ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے، ان تصیبہم فتنہ، کہیں ایسا نہ ہو خلاف ورزی کرنے کی صورت میں فتنے کا شکار ہو جائیں، اور یصیبہم عذاب علیم، یا دردناک عذاب سے دوچار کر دیے جائیں۔ یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کی بات۔ آج کتنی مخالفتیں ہو رہی ہیں، کتنی مخالفتیں ہو رہی ہیں، مخالفتیں میں بتاؤں، ان پریشانیوں کے آنے کے اسباب بتاؤں، سب سے اول نمبر کی وجہ اور سبب پریشانیوں کے آنے کے زناکاری ہے۔ سب سے اول درجے کی وجہ اور سبب مصیبتوں کے، پریشانیوں کے، ہلاکت و بربادی کے، تباہی کے، داون کی بیماری کے پھیلنے کے، سیلاب کے آنے کے، اور دیگر قسم کی پریشانیوں کے آنے کے سب سے پہلی اور اہم وجہ زناکاری ہے۔ یہاں بیٹھے ہوئے لوگ، برا نہیں لگنا چاہیے، کتنے ایسے لوگ ہیں جو دانستہ یا نادانستہ زناکاری کو عام کر رہے ہیں۔ بات تو بڑی کڑوی ہے، بات بڑی سخت ہے، لیکن حقیقت ایسی ہی ہے۔ اور میں مثال دے کے بتاؤں، ایک آدمی کا لڑکا دوسرے آدمی کی لڑکی، لڑکی اور لڑکے کے ذمہ داروں سے بات ہو گئی شادی کی، چھکائی ہو گئی، نکاح ابھی نہیں ہوا۔ چھکائی ہو جانے کے بعد سے لے کر کے اور نکاح سے پہلے تک مائیں اپنے بیٹیوں کو آئی فون یا کہہ لیجیے کیمرے والا فون دیتی ہیں، بیٹا اپنے ہونے والے شوہر سے بات کرو۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے سماج میں؟ اکثر لوگوں کی ہاں یہ بات ہوتی ہے، کہاں سے آپ نے یہ کارنامہ انجام دینے کی سوچا کہ اپنی بیٹی کو یہ اجازت دے دو ہونے والے شوہر سے بات کرے۔ جب تک نکاح نہیں ہوگی دونوں ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہیں، دونوں ایک دوسرے کے لیے حرام ہیں، دونوں کا ایک دوسرے کو دیکھنا حرام ہے، دونوں کا ایک دوسرے سے کلام کرنا حرام ہے، دونوں کا ایک دوسرے سے اپنی من کی بات کہنا یہ حرام ہے۔ یہ حرام کاری کرنے پر ابھارا کس نے ہے؟ لڑکی کی ماں نے ابھارا ہے، لڑکی کے باپ نے ابھارا ہے، لڑکی کے گھر والوں نے ابھارا ہے۔ یہ زناکاری کے اسباب نہیں ہے؟ اس لیے تو نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خود رب کائنات نے پردے کا حکم دیا، شریعت نے اس بات پر پابندی لگائی کہ ایک اجنبی لڑکا اور ایک اجنبی لڑکی دونوں تنہائی میں ہوں، دونوں آپس میں بات کریں، گفت و شنید کریں۔ اسلام نے اسے حرام قرار دیا ہے۔ جب تک کہ دونوں رشتے ازدواج والے بندھن میں نہ بندھ جائے، جب تک کہ دونوں کا نکاح نہ ہو جائے، تب تک دونوں کا سلام کرنا، دونوں کا کلام کرنا، دونوں کا ایک دوسرے کو بار بار دیکھنا، گفت و شنید کرنا، یہ سب حرام ہے، اور ہم یہ حرام کام کرتے ہیں۔ اور ایک بات بتاؤں، ہمارے شہر کے اندر غیر جانے دو، ہمارے مسلمانوں کی بیٹیاں وہ پینٹ اور وہ شرٹ پہن کر کے روڈ پر چلتی ہیں کہ جسے دیکھ کر صاحب تقویٰ کو شرم آ جائے۔ وہ پینٹ شرٹ پہنا گھر میں، اوپر سے نقاب ڈال لیا، بڑے آرام سے گھر سے نکلی، باہر گئی، نقاب اتار کر کے اور جھولے میں رکھ لیا، بیگ میں رکھ لیا، چل رہی ہے دندناتی ہوئی۔ یہ پینٹ شرٹ خرید کر کس نے دیا؟ کون ذمہ دار ہے؟ کہاں سے وہ لائی؟ کیسے پہن رہی ہے؟ آپ نے گویا اس کی جانب توجہ نہ دے کر کے اسے گویا اکسایا ہے غلط کام کرنے پر، اسے اکسایا ہے زناکاری میں مبتلا ہونے پر، اسے آپ نے آمادہ کیا ہے کہ وہ غلط لڑکوں کے ساتھ جائے اور جو چاہے وہ کرے۔ کتنے ایسے ہمارے مسلمان بھائی ہیں، پارک کے اندر بمبئی میں جاتے ہیں، ان کا دوست آتا ہے، تعارف کرواتے ہیں، یار یہ میری وائف ہے، میری بیوی ہے، اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ یہ میرے دوست ہیں، آپ ان سے سلام کرو۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہم نے خود سنا ہے، بمبئی میں رہا ہوں، یہ ساری بمبئی کی داستان جانتا ہوں۔
सारी बंबई की दास्तान जानता हूं। फिर कहोगे परेशानी क्यों आती है, अल्लाह ताला हमें आजमाता क्यों है। यहां तो अल्लाह ने फरमाया वो मैं आसाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू अन कसीर। ये तो परेशानी जो आ रही है हमारे करतूतों के मुकाबले में बहुत थोड़ी है, बहुत थोड़ी है। ये परेशानियां जो आ रही हैं, ये दिक्कतें जो आ रही हैं, हमारे अमल और करतूत के नतीजे में बहुत कम है। अल्लाह तो आगे कह रहा वयाफू अन कसीर, बास गुनाहों पे मैं पकड़ता हूं और बहुत सारे तुम्हारे गुनाह माफ कर दिया करता हूं, दरगुजर कर दिया करता हूं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है। और अगर सारे गुनाहों पे पकड़ने पे रब्बे कायनात आ जाए तो फिर हमारी और आपकी हालत क्या होगी। तो बताइए रहा था कि शादी होने से पहले छिकाई हो जाने के बाद इस दरमियान में हमारी बेटियां हमारी बहनें अपने होने वाले शोहर होगा कि नहीं होगा ये अल्लाह जानता है, लेकिन होने से पहले ऐसे ही गुफ्तगू सुनी बातचीत हंसी मजाक देखना दिखाना ऐसे होता है जैसे कि दोनों मियां बीवी हो गए। मियां बीवी हो गए जिम्मेदार कौन है घर के लोग। और मैं बताऊंगा आपको, आज साल की आखिरी रात अंग्रेजी एतबार से आधी रात आखिरी साल की है और आधी रात आने वाले साल की है, ऐसे है कि नहीं है। हमारे बहुत सारे मुसलमान नौजवान भी दरिया और समंदर के किनारे जाएंगे, कुछ करें या ना करें नजारा देखने जाएंगे। एक नौजवान लड़का और एक नौजवान लड़की चिपक के बैठे हैं, वो नजारा देखने जाएंगे, ऐसा है कि नहीं है। कितने नौजवान हमारे आपके गोविंदी के नौजवान कितने जाते हैं, क्या वालिदैन को खबर नहीं होती। वालिदैन की जिम्मेदारी है, एक जुमला में कहा करता हूं वालिदैन के लिए कि अपनी औलाद को खिलाओ सोने का लुकमा, अपनी औलाद को सोने का लुकमा खिलाओ, लेकिन अपनी औलाद पर निगाह शेर और चीते की रखो, शेर और चीते की निगाह अपनी औलाद पे रखो। खिलाओ जो कुछ भी, पहनाओ जो कुछ भी, लाडो प्यार जैसा चाहो करो, लेकिन निगाह उनके आने जाने पर, उनके कौलो किरदार पर, उनके तर्ज अमल पर, उनके लिबास पर, उनके वजाकता पर, उनके दोस्त और साथी पर, उनके आने जाने पर, कहाँ जाते हैं उस जगह के बारे में, किसके साथ जाते हैं उस फर्द के बारे में, और कैसे जाते हैं किस अंदाज में जाते हैं, इन तमाम चीजों पर हमें शेर और चीते वाली निगाह रखनी होगी। और वही हम काम नहीं कर रहे हैं, वही हम काम नहीं कर रहे हैं जिसकी बुनियाद पर ये बुराइयां हो रही है और बुराइयों के नतीजे में परेशानियां और मुसीबतें हमारे और आपके सरों पे आ रही है। इंसान गौर नहीं करता। एक कदम मुझे आना जब यहां हुआ, जाहिर बात है जो कदम मैंने आगे बढ़ाया किससे करीब हुआ, इस मस्जिद से करीब हुआ ना। एक कदम चलाया तो अगर 100 कदम था जहां से मैं आते, एक मिसाल दे रहा हूं, जहां से मैं चला था अगर 100 कदम था, एक कदम मैंने उठाया 99 बचा, दूसरा रखा 98 बचा, तीसरा रखा 97, और इस तरह से चलते चलते सारी मुसाफत खत्म हो गई, सारे कदम खत्म हो गए, मैं मस्जिद के अंदर पहुंच गया। आज की रात हमें ये दर्श दे रही है कि तुम्हें खुशी मनाना नहीं चाहिए कि नया साल आ रहा है पुराना साल खत्म हो गया, बल्कि हमें ये दर्श दे रहा है, ये साल का आखिरी वक्त और साल की आखिरी रात हमें ये सबक दे रही है कि तुम्हारी जिंदगी का एक साल खत्म हो गया, तुम्हारी जिंदगी का एक साल खत्म हो गया। एक साल किसमें गुजरा, इस रात में बिस्तरे राहत पे लेटकर चादर ओढ़कर रात की तारीकी और तन्हाई में 365 दिन जो आपने गुजारा है कैसे गुजारा है, हमें हिसाब लगाना चाहिए, हमें हिसाब करना चाहिए कितना हमने नेकियां की हैं, कितना हमने बुराइयां की हैं, कितना रब की नाफरमानी की है, कितना शरीयत की फरमाबरदारी की है, कितना नबी के सुन्नत पे हमने अमल किया है, कितना नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम की हमने मुखालिफत की है, हमें हिसाब करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल कय्यसु मन दाना नफ्सहु वअमिला लिमा बादल मौत, होशियार
और अकलमंद आदमी किसे कहते हो? जो मालदार हो जाए गोंडी में वो होशियार माना जाता है, ऐसे है कि नहीं? आप कहोगे नहीं ऐसा नहीं, एक मिसाल मैं दे देता हूं। अगर मीटिंग चल रही हो किसी भी सिलसिले में, कहीं मीटिंग चल रही हो, पंचायत हो रही हो, एक गरीब आदमी बेहतरीन से बेहतरीन मशवरा दे, सारे लोग एकदम बेवकूफ कहीं का, क्या पक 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 करता है आकर के। और अगर मालदार आदमी खराब से खराब मशवरा दे दे, दस लोग कहते वाह साहब ने तो बड़ी पते की बात कही है, बहुत अच्छी बात कही है। ऐसा है समाज और माशरे में कि नहीं है? हमने होशियार के किसे माना? मालदार को माना। हमने चालाक किसे माना? जो लोगों को धोखा देने वाला हो। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने होशियार किसे बताया? अल-कय्यसु मन दाना नफ्सा, अकलमंद वो है जो अपने आप का हिसाब और किताब करता रहे, कितना हमसे नेकियां हुई, कितना हमसे गुनाह हुआ। वह मिला लेना बादल मौत, मौत के बाद आने वाली जिंदगी के लिए अमल करे। ये होशियार और अकलमंद की दो पहचान और दो अलामतें हैं। अपना हिसाब और किताब रोज करे और मरने के बाद वाली जिंदगी यानी आखिरत के लिए अमल करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे होशियार बताया, और बेवकूफ किसे बताया? वल आजिज़ मन अतबा नफ्सहु हवाहा व तमन्ना अल्लाह, बेवकूफ आदमी वो है जो अपने ख्वाहिशात की पैरवी करे और अल्लाह से बड़ी बड़ी आरजुएं बांध के रखे। बात तो मान रहा है अपने दिल की, अल्लाह ने कहा पश्चिम की जानिब चल, दिल ने कहा नहीं पूरब जानिब चलना चाहिए। अल्लाह की चाहत पे लब्बे कहने के बजाय अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करते हुए लब्बे कहा और पूरब चलना शुरू किया। लेकिन तमन्ना अल्लाह से, उम्मीद अल्लाह से बांध के बैठा है कि अल्लाह हमें जन्नत दे देगा। क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा हो सकता है? आपसे हमने कोई चीज मांगी, आपने इनकार कर दिया नहीं दूंगा, अब आप मुझसे मांगने आएंगे, क्या यह हो सकता है कि मैं दे दूं? ये जानते हुए भी कि मैंने मुसीबत में आपसे मांगा था, आपके पास था, इसके बावजूद आपने इनकार कर दिया था, क्या मैं या आप कोई भी हो इस जगह पर क्या देने के लिए तैयार होगा? हमने मांगा था, आपने दिया होता तो आज उसका दोगुना और तिगुना आप मांगते तो देने में कोई झिझक महसूस नहीं होती। काम तो आपने अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक अंजाम दिया है और मांग रहे हैं अल्लाह से, कैसे अल्लाह दे सकता है? नहीं हो सकता है। तो बताइए रहा था कि ये परेशानी और मुसीबतें क्यों आती हैं। अब आज की रात तो सब जानते हैं, आतिशबाजी होगी, मर्द और औरत का इख्तलात होगा। अभी 12 बजे अगर आप साहिल समंदर चले जाएंगे, नौजवान लड़कों और लड़कियों का जमघटा होगा। ये जमघटा देखने में तो अच्छा लगता है, लेकिन ये जमघटा जब मुसीबत लाता है तो आदमी परेशान हो जाता है। ये रात अपना मुहासबा करने की है। आप ताजिर हजरात हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप तिजारत जब करते हैं, अपनी तिजारत का हिसाब और किताब करते हैं कि नहीं करते हैं? वो ताजिर कामयाब है जो सुबह से लेकर के शाम तक तिजारत किया, शाम को जब दुकान बंद करने लगा वो पूरा हिसाब लगाता है, कितना सामान मैंने बेचा, कितना रुपया है इसमें, कितना मेरी मोड़ी है, कितना फायदा है या कितना नुकसान, ये हिसाब लगाता है। जो हिसाब लगाता है वो ताजिर कामयाब होता है। और जो यूं ही तिजारत करता रहता है, जिसे अपने फायदे का या अपने खसारे और नुकसान का इल्म नहीं होता, वो खसारे में मुब्तला हो जाता है। इसलिए कि वो सोचता है मैं तिजारत कर रहा हूं और तिजारत में फायदा है, इसलिए वो नुकसान और खसारे में आता है। लेकिन जो रोजाना हिसाब करता है, आज हिसाब किया खसारा हुआ, सोचता है वजह क्या बनी, सबब क्या, क्यों ये खसारा हुआ, वो सबब जानने के बाद दूसरे दिन उस सबब को अमली जामा नहीं पहनाएगा, वो काम दूसरे दिन नहीं करेगा जिस काम की बुनियाद पर खसारा हुआ है। ये कैसे मालूम हुआ खसारा हुआ है और किस वजह से हुआ? इसलिए कि उसने हिसाब लगाया, गौर फिक्र किया,
तब उसे मालूम हुआ, अगर गौर फिक्र न किया होता तो पता नहीं चलता। और जैसे आज तिजारत किया है, कल भी करता, परसों भी करता, नरसों भी करता, और एक दिन ऐसा आता कि नफा जाने दो मोड़ी भी खतरे के किनारे पहुंच जाती और फिर कफे अफसोस मिलने से कोई फायदा नहीं होता। इसलिए मेरे भाइयों, ये रात कुमे वाली रात नहीं है, ये रात टहलने वाली रात नहीं है, ये रात गप शप करने वाली रात नहीं है, ये रात खुशी मनाने वाली रात नहीं है, ये रात अपने आप को अपने घरों से निकाल करके साहिले समंदर पर ले जाने वाली रात नहीं है, ये रात शराबो कबाब की रात नहीं है, ये रात फहाशी में मुब्तला होने वाली रात नहीं है, ये रात सब बेदारी करने वाली रात नहीं है, ये वो रात है जो हमें दर्स दे रही है कि तुम्हारी जिंदगी का एक साल खत्म हो गया, तुम्हारी जिंदगी का एक साल खत्म हो गया, तुम अपनी मौत से एक साल की मुसाफत तय करके और करीब हो गए हो, अपने आप को तैयार कर लो, इसलिए कि मौत तुम्हारे सामने आ रही है और आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी का हर लम्हा तुम्हें मौत के करीब कर रहा है। मौत के पास में पहुंचने से पहले अपने आप की हिफाजत करने की कोशिश कर लो। मेरे भाइयों, जिम्मेदार कौन है, जिम्मेदार कौन है, यह तीसरी बात है कि जिम्मेदार कौन है इस सिलसिले में। नाम मैं बता दूं, मस्जिद में बैठने वाले लोगों का मैं नाम बता दूं कि कौन कौन जिम्मेदार है। अब नाम सुन के आप हैरान रह जाएंगे कि कैसे किसका नाम बताएंगे। नाम मैं बताऊं कौन कौन यहां जिम्मेदार है इस मुखालिफत का, जिनाकारी के फैलने का, इख्तलात के वाक़े होने का, शराब व कबाब की महफिलों के सजने का, इस रात गपशप करने का, घरों को छोड़ करके बाहर सहरा बयाबान मैदान साहिले समंदर में जाने का जिम्मेदार नंबर एक वो मर्द है जिसे बाप कहते हैं, वो मर्द है जिसे बाप कहते हैं। नंबर दो वो मर्द है जिसे भाई कहते हैं। नंबर तीन वो मर्द है जिसे बेटा कहते हैं। नंबर चार वो मर्द है जिसे शौहर कहते हैं। ये चार लोग जिम्मेदार हैं, चार लोग जिम्मेदार हैं, बाप, बेटा, भाई, शौहर, ये चार लोग जिम्मेदार हैं इस लाह के भी और जो फसाद हो रहा है उस फसाद की जिम्मेदारी चारों लोग हैं। चारों लोग अगर सुधर जाए, चारों लोग अपनी जिम्मेदारियां अगर जान लें और ये समझ लें कि शरीयत ने हमारे कंधे पर कौन सी जिम्मेदारी डाली है, यकीन जानिए समाज बन जाएगा, समाज समर जाएगा, ये बुराइयां खत्म हो जाएंगी। ये जलजले जो आ रहे हैं, इंशाल्लाह ये जलजले नहीं आएंगे, ये टाउन की बीमारियां नहीं आएंगी, ये सैलाब इंशाल्लाह नहीं आएंगे, ये दिक्कतें और परेशानियां जो हम यहाँ रहते हुए झेल रहे हैं, ये परेशानियां इंशाल्लाह नहीं आएगी अगर ये चारों समाज के ये चारों मर्द तैयार हो जाए अपनी जिम्मेदारियां समझते हुए और इन जिम्मेदारियों की अदायगी के लिए ये चारों तैयार हो जाएं। तो अकबर इलाहाबादी ने तो यही कहा था ना, बेपर्दा नजर आई जो कल चंद बीवियां, बेपर्दा नजर आई जो कल चंद बीवियां, अकबर जमी में गैरत कौमी से गड़ गया, अकबर जमी में गैरत कौमी से गड़ गया। पूछा जो इनसे आपका वो पर्दा क्या हुआ, हमारी बेटी और बहन जो जा रही थी नंगे सर जा रही थी, नंगे बदन जा रही थी, नंगे बदन में कह रहा हूं इसलिए कि हमारी माओ और बहनों के लिबास, मुत्तकी भी माए और बहनें हैं तो भी उनका लिबास, मैं लड़कियों को पढ़ाते हुए बसा औकात कहा करता हूं कि देखो मेरी आस्तीन इतनी चौड़ी है कि एक हाथ आराम से इसके अंदर चला जाएगा। औरतों का लिबास बहुत ढीला होना चाहिए लेकिन तुम्हारी आस्तीन ऐसी है कि अंगुली भी उसमें ना जाए। हर घर का मर्द अपने घर की औरतों का लिबास देखता है, क्या ऐसे आस्तीन होती है कि नहीं, एकदम आपकी आस्तीन तो चौड़ी है लेकिन घर की औरत की आस्तीन, आपका कुर्ता काफी कुशादा है लेकिन आपके घर में रहने वाली पलने वाली औरत, चाहे वो औरत माँ की शक्ल में हो, बेटी बहन किसी भी शक्ल में हो, उसका लिबास ऐसा होता है पहनने में भी दिक्कत, निकालने में भी दिक्कत। इसीलिए तो नबी कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
कि कुछ ऐसी औरतें जहन्नम में जाएंगी जो लिबास पहनने के बावजूद नंगी होगी। नंगी कैसे होगी? लिबास पहना है, अल्लाह के नबी भी कह रहे हैं नंगी होगी, अल्लाह के नबी ये दोनों बात कह रहे हैं, तजाद नहीं है, इख्तिलाफ नहीं है दोनों जुमलों में। आप ऐसा लिबास एक लड़की को पहना दे, एकदम बदन से चिमटा रहे, सारा नशीब फराज उतार चढ़ाव ऐसे ही जाहिर होगा जैसे कपड़ा ना पहनने की सूरत में जाहिर होता है। क्या वो नंगी होने के बराबर नहीं है? अगर सारा उतार चढ़ाव जाहिर हो रहा है वो नंगी यकीनन है। एक तो नंगापन ये है, और दूसरे ऐसा बारीक लिबास, ऐसा पतला लिबास कि पहनने के बावजूद अंदर का चमड़ा दिखाई दे रहा हो, और ये भी सूरत हाल हमारे और आपके घरों में मौजूद है। जिम्मेदार कौन है? मैंने चार आदमियों का नाम लिया, बाप जिम्मेदार है, बेटा जिम्मेदार है, भाई जिम्मेदार है और शौहर जिम्मेदार है। अकबर इलाहाबादी ने कहते हुए क्या कहा कि पूछा जो उनसे आपका वो पर्दा क्या हुआ, पूछा जो उनसे आपका वो पर्दा क्या हुआ, कहने लगी कि स्क्रू ढीला हो गया मेरे शौहर का, मेरे घर के औरतों का स्क्रू ढीला हो गया। कहने लगी कि अकल पे मर्दों के पड़ गया वो पर्दा जो हमारे सरों पे होना चाहिए, हमारे घर के मर्दों के दिल पे वो पर्दा पड़ गया, इसलिए बेपर्दा हम होके निकलती है उन्हें एहसास नहीं होता। हम नंगे धड़ंग होकर के घर से निकलती है, बाप के सामने से निकलती है, बेटे के सामने से निकलती है, भाई के सामने से निकलती है, शौहर के सामने से निकलती है, लेकिन हम पर नकीर नहीं करता, गोया हमारा पर्दा उसके दिल पे पड़ चुका है, इसलिए उसे एहसास नहीं होता। कुरान मजीद की एक आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने अहलोयाल को बचाओ उस आग से जिसका ईंधन ये इंसान और पत्थर है। अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदाद, जिस जहन्नम पर ऐसे फरिश्ते मुतय्यन हैं जो बड़े सख्त किस्म के हैं, ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, जो अल्लाह उन्हें हुक्म देता है उसकी नाफरमानी नहीं करते, वे फलून मा युमरून, और वही काम करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। वो आपके चीखने को, आपके चिल्लाने को, आपकी तकलीफ को देखकर उन पर कोई रहम करम का जज्बा बेदार नहीं होगा, इसलिए कि वो तो हुक्म इलाही के नफाज में सरगर्दा है और कोशिश ये कर रहे हैं रब ने जो हमें हुक्म दिया है रब के उस हुक्म को हम नाफिज करें। हमारे रोने से ना उनके ऊपर कोई फर्क पड़ेगा, ना चिल्लाने से फर्क पड़ेगा, ना आह करने से कोई फर्क पड़ेगा, इसलिए कि वो अल्लाह के हुक्म के पाबंद है। और हम क्या हैं बता दूं, हम आप क्या हैं बता दूं? अल्लाह ने फरमाया लहुम कुलूब ला यफकहूना बिहा व लहुम आदान ला यस्मऊना बिहा व लहुम आयुन ला युबसिरूना बिहा, इन लोगों के पास दिल है लेकिन समझते नहीं, इनके पास कान है लेकिन सुनते नहीं, इनके पास आंखें हैं लेकिन देखते नहीं। यही खाली अल्लाह ने नहीं कहा का उलाई का कल अनआम, ये मर्द, ये जिम्मेदार चौपायों बैल गोरु की तरह से हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं, रब कह रहा है। जो काल अल्लाह काल रसूल सुनने के बाद अनसुनी कर दे, अल्लाह का फरमान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान देखने के बावजूद अनदेखी कर दे, उसके जहनो दिमाग तक काल अल्लाह काल रसूल की सदा कान और आंख ने पहुंचाई लेकिन तवज्जो नहीं दिया दिल ने, अल्लाह ने कहा उलाई का कलाम, ये चौपायों की तरह से है, बैल और गाय के मानिंद है। आगे अल्लाह ने क्या कहा, बल हुम अगल, चौपाया तो चौपाया है उस जानवर से भी गया गुजरा, ये इंसान गया गुजरा है। मुफस्सिरीन ने क्या लिखा है, गया गुजरा जानवरों से भी इंसान है। कैसे? एक जानवर, हमारा और आपका भी तजर्बा है, हम अपने घर गाय बैल बकरी बकरा जो भी रखते हैं हमसे मानूस होता है, हम उसे आवाज देते हैं वो जानवर दौड़ा हुआ आता है कि नहीं आता, सबको तजर्बा हो, आवाज सुना है लेकिन वो समझता नहीं है कि मेरा मालिक क्या कह रहा है इस आवाज में, इस आवाज में हमें क्या बात बताई जा रही है वो समझता नहीं है। अल्लाह ने समझ का मादा उसके जहनो दिमाग के अंदर नहीं रखा है,
ना समझने के बावजूद अपने मालिक की सदा पर लब्बैक कहता है और दौड़ा हुआ आता है। जानवर है, सदा सुना, सदा में मुतालबा क्या है उसे नहीं मालूम, खाली आवाज सुनी, आवाज सुनकर अपने मालिक के पास दौड़ा हुआ आता है। लेकिन ये इंसान कान रखने के बावजूद, आंख रखने के बावजूद, दिल रखने के बावजूद इसका मालिक इसे आवाज देता है या इसका मालिक इसे अपनी जानिब बुलाता है, ये सुनता भी है, देखता भी है, समझता भी है, लेकिन इसके बावजूद अपने मालिक के पास नहीं आता। जानवर नहीं समझता है, फिर भी मालिक की सदा सुन के आता है अपने मालिक के पास। ये इंसान के पास सब कुछ होने के बावजूद अपने मालिक की सदा सुनता, समझता, देखता है, लेकिन आता नहीं है। इसलिए बल हम अदल, ऐसा इंसान जानवरों से भी बदतर है। अब मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, आखिर में चलते चलते एक सवाल करना चाहता हूं, क्या आप जानवरों से बदतर होना चाहते हैं या इंसान बन के रहना चाहते हैं? बताइए आप लोग, आप ही से सवाल है। देख रहे हैं, बल हम अदल की तफसीर सादिक आ रही कि नहीं आ रही है? बल हम अदल की तफसीर मिनवान सादिक आ रही है। आपको यह आवाज देनी चाहिए, सदा लगानी चाहिए कि यकीनन हम इंसान बन के रहना चाहते हैं, जानवर बन के नहीं रहना चाहते। अगर इंसान बन के रहना चाहते हैं तो अपने मालिक की हर सदा पर आपको लब्बैक कहना होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपने मालिक के हर पुकार पर लब्बैक कहने की तौफीक अता फरमाए, हर शर और फितने से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह समाज और माशरे को, समाज और माशरा में रहने वाले तमाम अफराद की इस्लाह फरमाए, इन्हें अक्ल व शऊर दे और समझ दे कि अपने घर पर निगाह रखें, अपने आप पर निगाह रखें, अपने घर की बहू बेटियों पर निगाह रखें और समाज और माशरा में पनपने वाली बुराइयों के इंसदाद और उसे बंद करने के लिए कदम आगे बढ़ाने की कोशिश करें। اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।